सूर्य की रोशनी सुनहरी पैटर्न बनाती है क्योंकि एलेक्स और बेन जंगल के अंदर एक घुमावदार रास्ते पर चलते हैं। जंगल की सिम्फनी उन्हें घेरे हुए है, पक्षी गाते हैं और एक हल्की हवा चंदवा के माध्यम से फुसफुसाती है। एलेक्स और बेन के बीच हंसी गूंजती है क्योंकि वे आगे बढ़ते हैं। उनके भाव बेफिक्र और उज्ज्वल हैं। उनकी खुशी धूप से सराबोर रास्ते से परे छिपे हुए अदृश्य खतरे के बिल्कुल विपरीत है। अभिभूत होकर वे और गहराई में जाते हैं, अनजान है कि उनकी हंसी जल्द ही जंगल के अंधेरे दिल में समा जाएगी। जंगल की शांति टूट जाती है क्योंकि झाड़ियां खड़खड़ाती हैं, एलेक्स और उसके दोस्त को जगह पर जमा देती हैं। खतरा छिपा हुआ है, अदृश्य। एक विशाल भूरा भालू छाया से निकलता है जिसकी शक्तिशाली उपस्थिति जंगल को आदिम भय से भर देती है। हवा को सूंघते हुए भालू धीरे धीरे आगे बढ़ता है, एक अज्ञात गंध से खींचा गया एक अजेय बल। बिना एक शब्द के एलेक्स अपने दोस्त को छोड़ देता है और निराशाजनक गति से एक ऊंचे पेड़ पर चढ़ जाता है। छाल को पकड़कर एलेक्स ऊपर चढ़ता है। उसकी जीवित रहने की प्रवृत्ति सब कुछ पर हावी हो जाती है। वह पीछे मुड़कर नहीं देखता। फंसे हुए बेन एक हताश अस्तित्व युक्ति को याद करते हैं। घने जंगल के बीच उसकी आंखों में दृढ़ संकल्प की एक झलक चमकती है। वह जंगल के फर्श पर गिर जाता है, अपनी तेज धड़कन को छुपाते हुए मृत्यु का अनुकरण करता है। एक विशाल भालू मंडराता है, उसकी छाया बेन पर पड़ रही है क्योंकि यह सावधानी से निर्जीव प्रतीत होने वाले रूप के पास जाता है। भालू की गीली नाक बेन की त्वचा को छूती है। हर सूंघ जीवन या मृत्यु का एक क्षण होता है क्योंकि बेन पूरी तरह से शांत रहता है। तनावपूर्ण शांति टूट जाती है क्योंकि भालू हांफता है, फिर घने जंगल में वापस चला जाता है जिससे परेशान पत्तियों का निशान रह जाता है। एक बार फिर से सन्नाटा छा जाता है जो अनकहे डर और राहत से भारी और घना होता है। एलेक्स कांपते हुए सावधानी से पेड़ से उतरता है। उसकी सांस उखड़ी हुई और असमान है। वह धीरे धीरे बेन के पास जाता है। उसकी आंखें डर और अविश्वास के मिश्रण से खुली हैं कि अभी क्या हुआ। वाह, भालू ने तुम्हारे कान में क्या फुसफुसाया? एलेक्स पूछता है। उसकी आवाज अभी भी मुठभेड़ से कांप रही है। बेन प्रतिवाद करता है, उसकी आवाज निराशा से भरी हुई है। उसने मुझसे कहा था, कभी भी ऐसे दोस्त के साथ यात्रा मत करो जो भाग जाता है।